I have a question. Can I hug you? It's a question. It was amazing meeting His Holiness, and I think it's a really great experience meeting somebody with such high positive energy. It's a really nice feeling meeting him, and you get a lot of that positive energy. It's not just like that, but once you get the positive energy, I think you're happier, and it's a better thing, and you smile a lot more. It was a really good experience overall. I'm Dr. Payal Kanodia, trustee M3M Foundation. We've been working in Dharamshala on this skill center, which we started last year. And since then, we were looking at seeking blessings from His Holiness. And, you know, today we got this opportunity, and especially when my family was there with me. And all the students who graduated from IM Power Academy of Skills were also present. We're totally, totally blessed to have got this blessings from His Holiness. He came, addressed us in person, taught about peace that the world needs and how everyone needs to feel together like brother and sister. And I absolutely cannot, you know, express how I feel getting blessed by him. Thank you. He's doing, touching the nose, touching the and cheek and also heart. This is a normal he's doing this in the Western country when he's traveling. So especially this time they are making such highlight because they are looking opportunity to try to create a special problem for His Holiness and try to make the problem in Tibetan society. An older man, not really in his mind. But what I said before, in a spiritual sense, like the Dalai Lama is a symbol of many people that they believe he's some kind of perfection. So in what we can take from it is that like we can go back into ourselves and our inner authority and not project it on other people and understand that no one is perfect, that no one have all the answers. पहले शॉर्ट वीडियो देख के तो लगा कि कुछ अजीब सी बात है, लेकिन जब हमने पूरी जानकारी ली, पूरा वीडियो देखा और वहाँ पे जो लोग मौजूद थे, मौके के लोग मौजूद थे, उनसे जब जानकारी ली तो कुछ वो तो बच्चे के साथ खेल रहे थे और बच्चे ने उनको बोला कि मुझे हग करो और गले लगाओ, तो कोई ये बहुत नहीं। Then, I think finally, here also. And suck my tongue. Thank you. Thank you. We are same human brothers, sisters. Thank you. Now you should look those good human beings who create peace, happiness, should not follow those human beings who always killing other people. You should not look these people. पावन दलाई लामा, उनके लिए क्या क्या बोला जा रहा है, थोड़ा तो कंट्रोल होना चाहिए, थोड़ा तो सोचना चाहिए। जिन्होंने पूरे विश्व के लिए शांति का संदेश दिया, जहाँ पर लोग आकर के उनके सामने नतमस्तक होते हैं, पूरा विश्व में शांति का पैगाम देते हैं, दुनिया का कोई भी देश हो, कोई भी परंपरा हो, सबके साथ जाकर के हमेशा भाईचारे की बात करते हैं, और खास करके बच्चों के लिए, जिनको आप लोग कह रहे हैं कि परम पावन जी ने बच्चे के साथ वैसा गलत किया और इस प्रकार से बच्चे को खुलेआम जबरदस्ती चूमा, कितनी शर्म वाली बात है, थोड़ा शर्म करना चाहिए। जबरदस्ती छोटे बच्चे वहाँ तो उस टेम्पल में बुद्ध विहार में सामने ये क्या कहते हैं, वहाँ पर काफ़ी लोग थे, सैकड़ों लोग थे, मैं प्रत्यक्षदर्शी हूँ, मैं वहाँ पर था, वहाँ पर परम पावन जी से क्वेश्चन आंसर्स हो रहे थे। तो उसको आप देखिए, एक छोटा बच्चा जो कि जो हालांकि मुझे इसका नाम पता नहीं है, उसके माँ बाप ने ही इवेंट ऑर्गेनाइज किया था, वो यहाँ पर उपस्थित थे। बड़ी मासूमियत के साथ बच्चा वहाँ पर आता है और उनसे कहता है कि क्या मुझे आप गले लगाएंगे, मैं आपसे गले लगना चाहता हूँ। तो आप देखिए वीडियो में कि किस तरह से परम पावन जी उसको गले लगाते हैं, वो कितने प्यार से, बच्चा भी एक खुशी महसूस करता है, उसके माँ बाप वहाँ बैठे होते हैं, शायद दादा दादी या नाना नानी जो भी वहाँ बैठे थे, वो भी बड़े खुश होते हैं। तो और फिर दूसरी बात, किस प्रकार से
आप लोगों ने सोच लिया कि परम पावन जी क्या क्या नाम है, तो इसमें कहने शब्दों के लिए उपयोग नहीं कर पा रहा हूँ। इतने आप लोगों ने जो ट्रोल आर्मी जिसको कहा जाता है, छोटे से अपने शायद चैनल को बढ़ाने के चक्कर में, अपने नाम को बढ़ाने के चक्कर में आप क्या क्या बोल रहे हैं, अनाप शनाप बोल रहे हैं, ये ठीक नहीं है। अगर कोई घटना इस तरह से होती तो उनके माँ बाप को वहाँ पर समस्या होनी चाहिए थी। आप देखिए उनके माँ बाप वहाँ पर हैं, परिवार के रिश्तेदार हैं, वही बच्चा उनको आकर के गले लगाता है, परम पावन जी का चुम्बन करता है, एक प्रकार से एक स्नेहपूर्ण प्रेमपूर्ण में, तो इसमें कहाँ से गलत वो हो गया। और फिर भाइयों, खासकर भारतीय भाइयों बहनों, आप लोगों को दूसरे की सभ्यता को समझना चाहिए, उनकी सभ्यता को समझना चाहिए कि आखिर को ये सभ्यता क्या होती है। हर एक सभ्यता को आप अपने ढंग से नहीं तोड़ मरोड़ नहीं सकते हैं, अपने हिसाब से आप व्याख्या नहीं कर सकते, आपके अनुसार नहीं हो सकती है। जिस प्रकार से हम देखते हैं उस प्रकार से हो वैसा संभव नहीं है। अलग अलग परंपराएं होती हैं, अलग तरीके होते हैं। तो उस विषय को कि परम पावन जी ने जो कह दिया, उस शब्द को तोड़ मरोड़ करके देखिए परम पावन जी क्या कर रहे हैं, इनको क्या क्या करना है, पूरा सोशल मीडिया में भरा पड़ा है। थोड़ा सोचने की जरूरत है। मैं गुस्से में नहीं हूँ लेकिन हैरान जरूर हूँ। मैं प्रत्यक्ष दर्शी हूँ, मैं वहाँ पर था, मुझे परम पावन जी के साथ कार्य करते हुए 12-13 वर्ष हो गए, कुल मिला के तिब्बती परंपरा में 18 वर्ष हो रहे हैं। ऐसा मेरे साथ तो कभी हुआ नहीं। और जहाँ भी मैंने देखा कि मैं तो बहुत परम पावन जी से दुनिया के लोग मिलते हैं, मिला हूँ, छोटे बच्चों से लेकर के बुजुर्ग तक उनके पास आते हैं, महिलाएं पुरुष सब उनके पास आते हैं, स्पर्श करना चाहते हैं। स्पर्श करने का मेरा यहाँ भी आप गलत अर्थ मत लगाइएगा, परम पावन जी चरण स्पर्श करते हैं, उनके एक प्रकार से गले लगाना चाहते हैं। आप देखिए दुनिया के इन वीडियो इन फोटो के माध्यम से देख सकते हैं कि तिब्बत की अपनी एक परंपरा है, उनको आप और देखिए। तो ये बिल्कुल भी मैं इससे सहमत नहीं हूँ, और जो भी चल रहा है मैं उस बात से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। और एक बार और बता दूँ कि जब ये खबर परम पावन जी ने माफ़ी मांगी, परम पावन जी को वैसे इसमें माफ़ी मांगने के लिए कोई बहुत बड़ी बात, एक प्रकार से कोई गलत काम नहीं किया यार, सोच कितना शर्म वाली बात है। कोई बंद कमरे की बात होती तब तो ठीक है कि इस तरह से गलत कार्य किया या फिर ऐसे भावना की, वहाँ पब्लिकली बाहर बैठे हुए यहाँ सैकड़ों लोग देख रहे हैं, लाइव जा रहा है, तो परम पावन जी कोई ऐसे नहीं है, नौसिखिया नहीं है, ये चीज़ों को नहीं जानते हैं, लेकिन कहाँ से कहाँ खड़ा कर दिया। सबसे हैरानी की बात, ये हंसने की बात भी है, ये जब परम पावन जी का जो संवाद हुआ वो 28 फरवरी की बात है। ये कहते ना कि एक प्रकार से गड़े मुर्दे को उठा देना, पीछे तो कोई राज है, कौन करा रहा है, क्या करा रहा है, ये आप लोग समझ सकते हैं। मैं किसी का नाम भी नहीं लेना चाहता हूँ, और यहाँ पर आप सब जानते हैं कि इसके पीछे कौन हो सकता है, क्या मकसद हो सकता है, क्या लाभ हो सकता है। तो मीडिया पर देश में, देश की मीडिया में छा जाती है, तमाम भद्दे कमेंट परम पावन जी के लिए किए जा रहे हैं। तो मेरे भाई हाथ जोड़ता हूँ, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, परम पावन जी को इतने बड़े अवार्ड मिले, आप क्या भूल गए हैं जब अमेरिका का टेम्पलेट जो अवार्ड उनको दिया गया, वो उसकी जो राशि थी कई मिलियन, वो भारत में सेव चिल्ड्रन फाउंडेशन को दिया गया। आप पूछिए, हिमालयन रीजन में हों चाहे अन्य जगह पर हों, विद्यालय जहाँ पर भी हों, चाहे भारत में अलग अलग आपदाएँ आती हों, हमेशा सहयोग करने वाले परम पावन जी। यहाँ धर्मशाला में आप देखिए आकर के कि जो अनाथ बच्चों के लिए स्कूल चलता है, जो कोई नहीं, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले ऐसे बच्चों के लिए मदद करते हैं, और आप कहते हैं कि बच्चे को मतलब ज़बरदस्ती उसके साथ कर ली, क्या क्या आप लोग कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक नहीं है। तो सोचना पड़ेगा, हम लोगों को सोचने की जरूरत है, बिल्कुल सोचना पड़ेगा कि इस प्रकार की डिफेम करना, एक प्रकार से बुरा बताना, वो ठीक नहीं होता है। जब ये खबर उनके पेरेंट्स को पता लगा तो उनको बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि परम पावन जी के साथ ऐसा हो रहा है, और सुनने में आया कि शायद उन लोगों ने भी परम पावन जी से खुद माफ़ी मांगी, उनकी वजह से परम पावन जी को ये दिन देखने पड़ा। तो सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, और अगर कोई इस प्रकार की घटना अगर समस्या होती तो पेरेंट्स को आना चाहिए था, उनको तो कोई वैसा नहीं है। हालांकि ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि कोई बोझ सहे, कोई गलत कार्य को वो सहे, ऐसा कुछ है नहीं, बेसलेस यूजलेस बकवास इस प्रकार के ये ट्रोल की जा रही है। तो आप लोगों को सोचना पड़ेगा, सोचना चाहिए, ये मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ। और ये तो आपने देख लिया होगा, लेकिन परम पावन जी ने बच्चे से क्या कहा, क्या एडवाइस दिया, लोगों को क्या एडवाइस दिया, वो तो कभी वो भी कभी दिखा दीजिए कीजिए वो दिखाओगे तो अच्छा होगा। यू शुड लुक दोस गुड ह्यूमन बीइंग हु क्रिएट पीस हैप्पीनेस शुड नॉट फॉलो दोस ह्यूमन बीइंग हु ऑलवेज किलिंग अदर पीपल। यू शुड नॉट लुक दिस पीपल। इसलिए मैं भली बात समझता हूँ, और आप तो भी जानिए भगवान बुद्ध के समय में भगवान बुद्ध को तो कितने लोगों ने बदनाम किया, उनके चचेरे भाई देवदत्त ने भी बदनाम करने की आजीवन कोशिश की, उनके पास कितने एलिगेशन लगाए गए, लेकिन फिर भी वो आज भी एक सूरज की तरह चमक रहे हैं। परम पावन जी उसी प्रकार सूरज की तरह चमक रहे हैं। अगर उन्होंने ह्यूमन राइट्स पर, बच्चों के लिए, शांति के लिए अपने पूरे जीवन को नहीं खपाया होता तो शायद विश्व शांति अर्थात नोबेल पुरस्कार उनको प्राप्त नहीं हुआ होता, तमाम दुनिया के तमाम पुरस्कार उनको प्राप्त नहीं हुए होते। वो हमें सोचने की जरूरत है, सोचना पड़ेगा, उनको जानना चाहिए। कुछ भी लिख देने से हो सकता है कि आपका कुछ व्यक्तिगत हित हो जाए, लेकिन इस प्रकार की बात से आपका दीर्घकालिक लाभ हो जाए वो संभव नहीं है। हाँ, आकाश में बादल आ सकते हैं, थोड़े देर के लिए ये ढक सकते हैं, लेकिन सत्यता वो नहीं है जो आप सोच रहे हैं। नज़रिया बदलिए,
आपका जो नज़र है, जो लोग जैसा देखता है उसी प्रकार से उसका नज़र हो जाता है, उसके पीछे की भावना को समझना चाहिए। गलत परम पावन जी गलत भावना नहीं थी, न कभी हुई है, इस बात को आपको ध्यान में रखना चाहिए।